एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग। मैं डॉक्टर बालकृष्ण झारिया। आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं सर्दी खांसी पर। सर्दी खांसी एक सामान्य वायरल इन्फेक्शन है जो कि नाक, गले और चेस्ट मतलब छाती को भी इन्फेक्ट करता है। इसका होने का मेन रीज़न जो रहता है बदलता हुआ मौसम, ठंड, गर्म और वायरस से प्रभावित किसी व्यक्ति के कांटेक्ट में आ जाते हैं तब। और इसके लक्षण हमें क्या क्या दिखाई देते हैं वो भी जानते हैं। तो नॉर्मली नाक बहना, सूखी खांसी या फिर बलगम वाली खांसी भी आती है, आँख में हल्के से आंसू आ जाते हैं और थकान और कमजोरी, ये नॉर्मल सिम्टम्स हैं खांसी और सर्दी के। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक यू।